आंध्र 1 नंबर 3600 টাকা কুইন্টাল, 3600 रुपया। 3600 रुपया। अच्छा आसाम आसाम 2700 रुपया। 2700। डिलक्स कितना? छोटा वाला डिलक्स 4100 रुपया क्विंटल। 4100। एक नंबर सनफ्लावर डबल स्टाइप 9200 रुपया क्विंटल। 9200। कुसुम कुसुम 1 नंबर क्वालिटी 8500 रुपया क्विंटल। 8500। ओट्स ओट्स 4200 रुपया क्विंटल। 4200। कालो सनफ्लावर ब्लैक सनफ्लावर 8000 रुपया क्विंटल। हाँ 8000। 8000 रुपया। ब्लैक सीड कितना? 9000 रुपया क्विंटल। 9000 रुपया क्विंटल। सादा कत? ये वाला है 4000 रुपया क्विंटल। 4000। इससे एक ब्लैक ठीक है, अच्छा वाला क्वालिटी 1 नंबर 4200 रुपया क्विंटल। 4200। अमी माइलो कितना? 2700 रुपया क्विंटल। 2700। काटिंग भुट्टा कितना? 3100 रुपया क्विंटल। 3100। पायरा हाथ का पालिश गुली 1 नंबर 4500 रुपया क्विंटल। 4500। बाजरा ये वाला है नॉर्मल बाजरा 3000 रुपया। 3000। जेवी है 3300 रुपया। एक टाइगर है 3800 रुपया। जनरल कटनी कितना? 3800 रुपया क्विंटल। 3800। रागी कितना? 4500 रुपया क्विंटल। 4500। गोटा भुट्टा गोटा मकाई 2500 रुपया क्विंटल। 2500 रुपये। धान कितना? 2200 रुपया क्विंटल। 2200 रुपये। रेड मिलेट कितना? 180 रुपया किलो। 180। कैनरी कितना? 280 रुपया। 280। येलो मिलेट कितना? 180। 180। ब्लैक मिलेट कितना? 240। 240। और खाना है 700 रुपया। मेरा नंबर है 8017115086। मैं होलसेल करता हूँ, रिटेल भी बेचता हूँ। रिटेल जिसको 1 किलो 2 किलो चाहिए वो मार्केट में आना होगा, और जिसको बोरा चाहिए हमको बोलेगा। मेरा गूगल पे नंबर है, फ़ोन पे नंबर है, चला जाएगा।